तो आज हम लोग जा रहे हैं घूमने जिम से। सब लोग देख सकते हो, बाइक है, कितना बाइक है ब्रदर? बहुत। और एक हमारा जिप्सी है। हम लोग जा रहे हैं। हेलो गाइस, आज हम लोग जा रहे हैं घूमने। तो बड़ा ब्रदर लोग है। हेलो, और एक कार जाएगा और बाइक है बहुत, 20 बाइक यहाँ पे है। रेडी हो रहे हैं हम लोग गाड़ी से जाने के लिए। तो देख सकते हो अभी स्टार्टिंग है। तो आज बहुत एक्साइटेड है। जो प्लान बनाया सब मोनादा ने बनाया था घूमने का, ठीक है? तो मोनादा को सब क्रेडिट जाएगा आज का, जो भी इंजॉयमेंट होगा उसके लिए। तो मोनादा, आप मतलब कितने दिनों से घूमने का प्लान बना रहे हो? नहीं, हर संडे को तो इंसान घूमना चाहिए। तो हम लोग का क्लब का जितना बंदे लोग हैं, हाँ। लेके जाने का प्लानिंग था। सो आज संडे है, हम लोग जा रहे हैं। सो एंजॉय करते हैं। ओके, बाय। So let's see. जो हम लोग जा रहे हैं दादा की बिगेस्ट जिम की तरफ से, तो थैंक यू सो मच दादा। बिगेस्ट जिम का फाउंडर है सोमेन दा। तो देख सकते हैं। थैंक यू। Dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me फाइनली हम लोग सेफली पहुंच चुका है। सभी खाना हो रहा है। और क्या हो रहा है? क्या हो रहा है अभी? यहाँ पे क्या हो रहा है? पार्टी हो रहा है। क्या हो रहा है यहाँ पे? यहाँ पे क्या हो रहा है? देख रहे हो, कपड़े चेंज कर लिया अभी पूरा भाई ने, आप लोगों का भाई ने पूरा कपड़ा चेंज कर लिया। अभी देखो, भाई लोग देख रहे हो, फोटो चल रहा है। फोटो शूट। कैसे रास्ते में जा रहा हूँ वाटरफॉल में जाने के लिए। ये रास्ता या कुछ और भाई? चलो पानी से ही जाते हैं। ओए, इतना पानी कहाँ से आया भाई? देख लो देख लो, ये देखो, इतना लो।
अभी जा रहे हैं, बहुत जर्नी करके आया हूँ। देखो फाइनली अंदर पूरा, तो देख लो। तो गाइस फाइनली आ गए हैं जिस जगह का तलाश था, उस जगह में देख सकते हो। साउंड सुन रहे हो? साउंड अमेजिंग साउंड है। यहाँ पर घुसने के बाद ही मेरा पूरा नेटवर्क चला गया। घर से फ़ोन आया था तो पापा के साथ थोड़ा बहुत बात हुआ, पहुँच गए हुई बोला। तो देख सकते हो क्या लग रहा है, एकदम देख रहे हो। सब बंदे हमारा जिम का ही है। देखो कैसे ढलाई पर उठ रहा है, भाई ने उठा। गाइस मैं ऊपर आ चुका हूँ अभी, पूरा देख सकते हो, पूरा राउंड, पूरा एक मौत का कुआं सुना होगा नाम आप लोग ने, वही मौत का कुआं की तरह लग रहा है। लेकिन इधर से बाइक नहीं, पानी उतर रहा है। मैं और ऊपर आ चुका हूँ अभी, पूरा इधर से गिरा तो मैं शायद ही बच पाऊंगा। कोई देख लो आप लोग एक बार देख सकते हो। पहले जो दिखाया था पानी गिर रहा है जिधर से, उधर मैं अभी आ चुका हूँ सिर्फ आप लोगों के लिए। एक बार देख सकते हो कितना भयानक नज़ारा है, और आपको देखकर पूरा सुकून भी मिलेगा। हेलो गाइस, ओए राज, देख सकते हो मेरे दोस्त लोग, देख रहे हो। और इधर पानी जो आ रहा है ना, इधर से देख रहे हो, और इधर पानी जो आ रहा है ना, इधर से। Life along the way, melodies we haven't played. देख लो धीरे धीरे सब उतरने लगा है ऊपर से, तो कमरा है अभी, मतलब हम लोग जाने वाले हैं। तो अभी ऊपर से नीचे आ रहे हैं लोग, ठीक है। देखो क्या हुआ मेरा हालत, बॉडी वॉडी कम गया है बहुत। आज बहुत मौज किया, एकदम बहुत इंजॉय रहा। इधर हम लोगों का कपड़ा उपड़ा रखा था, अभी फिर से रेडी होकर जाना है। तो गाइस फाइनली ख़त्म हो चुका है ब्लॉग, यहाँ पर ही अभी हम लोग जा रहे हैं। तो देख सकते हो कपड़ा उपड़ा अभी मैंने पहना नहीं है, अभी कपड़ा पहन कर जाऊँगा, ठीक है। तो सो फाइनली हम लोगों का घूमने के जो प्लान था सो कंप्लीट हो चुका है। हम लोग ने नहान भी लिया, और जिसको जो करना था सब लोगों ने एंजॉय कर लिया। सो अभी हम घर के लिए रवाना हो जाएंगे। तो आप लोग देख लीजिए क्या का नज़ारा, व्यूज़ देख लीजिए। हम लोग कितने लोग आए, सब लोग अभी निकलने की तैयारी है, तो देख लीजिए। सो बंदे लोग अपने अपने गाड़ी लेकर निकल रहे हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, कमेंट करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। टाटा बाय बाय।